तो भाई सुबह सुबह का टाइम है। हमारे रैबिट्स जो है ना, जैसे ही मैंने ये खोला तो वे फ़ौरन भागते हुए भाई घास की तरफ आ गए। यहाँ पर जो है बकरियों को भी जो है घास डाला हुआ है। सुबह सुबह का टाइम है तो ये भी जो है अपना अभी नाश्ता कर रही हैं। तो यहाँ पर जो है हमारी मुर्गियाँ तो यार 3-4 दिन से मैंने इनको बाहर नहीं छोड़ा। आज जो है इनको छोड़ेंगे बाहर ताकि थोड़ा बाहर घूमें फिरें। तो भाई ये रहे हमारे रैबिट्स, इनको मैंने ऊपर लटकाया हुआ है ताकि बिल्ली से बचे रहें। तो अभी भी जो है ये बाहर निकलने की कोशिश करें ताकि मैं इनको खोलूँ, थोड़ा घूमें फिरें खाएं। तो अभी इनकी बारी भी आएगी, इनको भी दाना डालेंगे। अस्सलाम वालेकुम अगेन, वेलकम टू समीर साई व्लॉग। यानी कि मैं उम्मीद है कि आप भाई सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक फिट फाट। तो यार सुबह सुबह का टाइम है, मैं जैसे ही ऊपर आ गया तो ये खोलने लगा तो हमारे रैबिट्स जो है ना फ़ौरन ही जो है बाहर निकल के आ गए। तो अभी जो है उस तरफ सीढ़ियों की तरफ ऊपर जा रहे हैं। पहले जो है यहाँ पर घास खा रहे थे, अपना नाश्ता सुबह सुबह का जो है ना अभी इन्होंने जो है अपना पेट भर दिया। अभी जा रहे हैं ऊपर, जो इनकी जो है पुरानी जगह हुआ करती थी ऊपर। तो यहाँ पर जो है बकरियों को भी जो है घास डाला हुआ है, लेकिन जो है ये दोनों आपस में भाई घास के ऊपर जो है लड़ रही हैं। तो यहाँ पर भाई ये रही हमारी मुर्गियाँ। तो इनको 3 से 4 दिन तक जो है ना मैंने बाहर नहीं छोड़ा, बारिशें थी तो कीचड़ था बाहर। आज जो है इनको मैं छोड़ूंगा। तो यहाँ पर भाई रहे हमारे बटेर्स। तो ये भी जो है ना अभी कोशिश कर रहे हैं बाहर निकलने की। इनको भी थोड़ा छोड़ेंगे सुबह सुबह ताकि ये कुछ खाएं पिएं। हमारे पास यार एक मुर्गी थी ब्लैक कलर की, जिसका नाम मैंने रखा हुआ था बेबो। तो यार आज के बाद वो नज़र नहीं आएगी, क्योंकि यार जिस भाई की थी वो जो है कल रात को ले गया। तो उस भाई ने मेरे पास रखवाई थी ब्रीड के लिए। तो मेरे पास यार कोई मुर्गा है नहीं, 4-5 दिन मेरे पास थी तो मेरे पास कोई मुर्गा नहीं था। तो वो मुझसे रास्ता करके जो है ना कल रात को अपनी मुर्गी ले गया किसी और दोस्त को देने के लिए। वहाँ पर उसके पास जो है मुर्गे हैं अच्छे खासे। तो हमारे पास यार ये मुर्गा है बेचारा, अभी तक छोटा, इसको काफ़ी टाइम लगेगा तैयार होने में। तो भाई वो अपनी मुर्गी ले गया। तो आज जो है हमारे बटेर जो है मज़े से यहाँ पर घूमेंगे। तो यार बेबो इनको काफ़ी तंग किया करती थी, इनको मारती भी थी। आज जो है इनको खोलेंगे ताकि ये थोड़ा घूमे फिरे मज़े करें। इनको कोई रोक टोकने वाला नहीं होगा, ना ही मारने वाला होगा। जो है यार मैं बटेरों को खोल रहा हूँ ताकि थोड़ा घूमे फिरें। इसके बाद जो है फिर मैं जाऊँगा ऊपर बजीज की तरफ। तो इनको यार खुला ओपन पूरे दिन नहीं छोड़ सकते, क्योंकि इनके लिए खतरा है, कभी भी जो है ना बिल्ली इनके ऊपर अटैक कर सकती है। ओ भाई साहब, जो है ना ये खोलते जो है ना पूरा उड़ जाता है ये वाला बटेर, जो सबसे जो है साइज में बड़ा है। कहाँ चला गया भाई? तो भाई इसको ढूंढते हैं। ओ भाई इस कोने में जो है ना छुप के बैठा हुआ है। इन बटेरों को जो है पूरा दिन में यहाँ पर जो है खुला छोड़ दूँ, लेकिन यार इनके लिए खतरा है, बिल्ली कभी भी इनके ऊपर अटैक कर सकती है। अभी जो है इनको मैंने खोला हुआ है, सुबह का टाइम है, तो अगेन जो है शाम को मैं इनको खोलूँगा। तो यार इस वाले बटेर को जो है ना पता नहीं आँख में क्या हो गया है। ओ भाई पता नहीं जो है आपस में लड़े हैं, पता नहीं क्या इसके सर में जो है अभी जख्म हो रहा है। तो अभी जो है मैंने देखा तो भाई ये लड़ते भी हैं आपस में। अभी जो इनको अलग करना पड़ेगा, दो एक केज में, दो एक केज में। तो इस वाले बटेर को यार सर पे जो है लगी हुई है चोट। पता नहीं इनमें से जो है ना कौन से वाले ने इसको जो है चोंचे मारी हैं। तो अभी जो है मैं जा रहा हूँ बजीज की तरफ। ऊपर जो है यहाँ पर थोड़ा घास पड़ा हुआ है बकरियों का सूखा, तो वो भी मैं लेके जा रहा हूँ बजीज के लिए। देखते हैं कि बजीज भी घास देख के जो है मस्ती करते हैं कि नहीं। तो अक्सर जो है ना मेल बजीज जो होता है ना, वो घास देख के जो है ना अपनी चोंच से उठा के जो है मटकी की तरफ जाता है, जो है मस्ती करता है। तो देखते हैं हमारे बजीज करते हैं कि नहीं। अभी जो है मैं सूखा घास उठा के ले चलूँगा बजीज की तरफ। अभी यहाँ पर जितना भी सूखा घास है जो है ना मैं यहाँ से लेके जाऊँगा। तो देखते हैं भाई बजीज की तरफ। रैबिट्स भी जो है ना ऊपर जा चुके हैं। अभी मैं जा रहा हूँ ऊपर की तरफ बजीज की तरफ। तो मैं देखता हूँ भाई हमारे रैबिट्स जो है ना ऊपर क्या कर रहे हैं। तो भाई ये रहे हमारे रैबिट्स। हाँ भाई छत पर क्यों आए हो ठंडी ठंडी हवाएं खाने सुबह सुबह की?
तो भाई इन रेबिट्सों की जो है ना ये वाली पुरानी जगह है, तो यहाँ पर जो है हमारे रेबिट्स जो है ना पहले रहा करते थे। तो भाई जो है इस फीमेल रेबिट्स ने हमारे पास जो है ना फर्स्ट टाइम जो है ना बेबी दिया था, रात के टाइम, वो भी इस जगह पर, यहाँ पर गिरा हुआ था बेचारा। तो एक ही बेबी दिया हुआ था, इंशाल्लाह अगेन जो है ना बच्चे देगी। तो भाई बजीज को जो है ये सूखा घास जो है डाला हुआ है केज में। तो हमारे बजीज जो है ना अभी तक जो है ना इस केज में जो है ना सेट नहीं हुए हैं, अभी तक डर रहे हैं। तो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता जो है ना हमारे बजीज भी इस केज में ना आदी हो जाएंगे, तो ब्रीडिंग स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह। वीडियो का एंड यहाँ तक करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, अच्छे कमेंट्स करना। अगर ज़्यादा अच्छी लगे तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।